ये देखिए जैसे कि सिंगिया घाट का मेन रेलवे स्टेशन का ये यहाँ पे बोर्ड आ चुका है, ठीक है। आइए देखते हैं, भैया से परिचय लेते हैं। एक भैया वहाँ पे खड़े हैं, बताएं। अच्छा देखिए मेन सिंगिया घाट का रेलवे स्टेशन का बिल्कुल यहाँ पे सामने में अपोजिट साइड में देखिए ट्रेन लगा हुआ है। अभी वीडियो बनाने का प्रक्रिया भी चालू ही है, देखिए।